राधे राधे सभी को। कार्तिक मास में 4 चिड़ियों की कहानी। 4 चिड़िया थीं। कार्तिक में गंगा नहाने जाती थीं। तो 3 चिड़िया तो अपने नियम से नहाती थी, नियम से खाती, पर एक चिड़िया इधर उधर चुंगती फुदकती, खाने का कोई नेम नहीं। गंगा जी में नहाने के कारण दूसरे जन्म में वह राजा की बेटी बनी। पर राजा ने बड़े चाव से चारों बेटियों का लालन पालन किया। राजा के एक लड़का था। राजा ने धीरे धीरे चारों बेटियों की शादी कर दी। चारों बेटियों को अच्छे घर दिए, अच्छे लड़के मिले और चारों को खूब दहेज दिया। पहले जन्म के दोष के कारण एक चिड़िया बनी जो लड़की थी, उसके जाने से ससुराल गरीब हो गई। वह बहुत परेशान रहती थी और सुस्त रहती थी। तब उनके भाई की शादी थी तो चारों बेटियां जमाई आए। तीनों जमाई तो खूब हंसे बोले और जेब में हाथ डाले फिरे। चौथा सो काम में लगा रहे और बेटी भी सब दिन काम करती रहती। बेटा जब ससुराल से आया तो पलंग चौकी छोटे जमाई के सिर पर रख दिए तथा तीनों जीजी जीजाजी सब हंसते चले आ रहे। ऊपर से उसने देखा तो तन बदन से जलने लगी और ऊपर छत पर जाकर लेट गई। जब बहू आई दरवाजे पर तब तीनों बेटियां तो दिखें पर चौथी बेटी नहीं दिखे। तब राजा बोले, हमारी चौथी बेटी नहीं दिखाई दे रही, कहाँ है? किसी ने चुगली कर दी कि वह तो ऊपर छत पर गुस्सा होकर लेट गई हैं। तब राजा ने उसे बुलवाया, फिर भी वह नहीं आई। तब राजा खुद बुलाने गए। तब बेटी बोली कि पिताजी पहले यह बताओ तुम्हें कौन सी बेटी अधिक प्यारी है? तब राजा बोले, बेटा हमें तो चारों बेटी अधिक प्यारी हैं। तब वह बोली, यह बताओ तीनों जीजाजी तीनों बहनें तो कुछ काम नहीं करती, हम सब दिन काम में लगी रहते हैं, यह भी सब ठीक है। बेटी अपने पति का अपमान उसके मायके में हो तो कैसे सहन कर सकेगी? तुम्हारे चौथे जमाई के सिर पर पलंग चौकी रख दी। इतना सुनकर राजा बहुत दुखी हुए। उन्होंने सोचा, हम चारों बेटियों के लिए एक सा करते हैं, सभी को बड़े घर में दिया। लेकिन इसका भाग्य ऐसा क्यों निकला? पढ़े लिखे पंडितों से पूछा। तब उन्होंने बताया कि ये चारों बहनें पहले जन्म में चिड़िया थीं। चारों चिड़िया गंगा जी में डुबकी लगाकर कार्तिक नहाती थीं। तीनों चिड़िया नियम से उपास खोलती थी और चौथी चिड़िया चुंग आती और कहती कि मैं उपासी हूँ। इसीलिए गंगा जी के नहाने के कारण इनका जन्म राजा के घर में तो हुआ, तीनों को अच्छा घर मिला तथा चौथी बेटी को यह दोष लगा है। तब राजा बोले, इस दोष से छूटने का उपाय क्या है? तब पंडित बोले, 9 कार्तिक नहावे, नियम से खावे, पूजा करे और उपास धारण करे और बाद में उद्यापन करे, तब इस दोष से छूटेगी। फिर कार्तिक आया, तब राजा ने ऐसा ही किया, वह दोष से छूट गई। कार्तिक भगवान ने उसको दिया, वैसे हम सबको देना। बोलो कृष्ण भगवान की जय।